पॉकेट फ्रेंडली रेट में पटाखे देख रहे हो तो चलो मैं आपको बताता हूँ एक हिडन जेम। ये है अग्रवाल फायरवर्क, जहाँ पर मिलेगा आपको किफायती दामों में पटाखे। यहाँ पर आपको पटाखों की काफी सारी वैरायटी देखने को मिलती है, जैसे फुलझड़ी, अनार, सुतली बम, चक्री, मल्टी शॉट्स, ग्रीन क्रैक्स, पैराशूट रॉकेट, बोतल रॉकेट और भी काफी सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेगी। तो जल्दी से विजिट कीजिए अग्रवाल फायरवर्क, जो कि होने वाला है देवगढ़ स्क्वायर पर। रील को शेयर करो अपने सभी दोस्तों के साथ।